अगर आपके घर में बिल्ली है तो आपने एक अजीब बात जरूर नोटिस की होगी कि जैसे ही कोई नया मेहमान घर में आता है बिल्ली तुरंत अलर्ट हो जाती है। कभी वह छिप जाती है और कभी बिल्कुल सामने बैठकर मेहमान को घूरती रहती है। बिल्ली की सबसे बड़ी ताकत है उसकी सूंघने की शक्ति। इंसान की नाक में लगभग 50 लाख सेंट रिसेप्टर्स होते हैं, लेकिन बिल्ली की नाक में 20 करोड़ से भी ज्यादा। जब नया मेहमान आता है तो उसके कपड़ों पर दूसरे जानवरों और बाहर की दुनिया की खुशबू होती है। बिल्ली 1 सेकंड में समझ जाती है यह खुशबू मेरे घर की नहीं है और यह इंसान मेरे परिवार का नहीं है, इसीलिए वह तुरंत रिएक्ट करती है। अगर ओनर मेहमान को ज्यादा अटेंशन दे और बिल्ली को इग्नोर करे तो बिल्ली इसलिए आवाजें निकालना और मेहमान को घूरना शुरू कर देती है, क्योंकि उसके लिए मालिक ही सब कुछ है और वह जेलस फील कर रही होती है। क्या आपकी बिल्ली भी मेहमानों के आने पर ऐसे रिएक्ट करती है? मुझे कमेंट में बताएं।